ਸਮਾਨ ਸਾਡਾ ਪਿਆ ਰਖੀਂਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸਮਾਨ ਗੱਡੀ 'ਚ ਲਿਜਾਣ ਵਾਲਾ ਉਹ ਗੱਡੀ 'ਚ ਰਖਾਈ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਲਓ ਜੀ 100% ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਵਾਪਸੀ ਹੈ ਢੇਰ ਸਾਰਾ ਸਮਾਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਲੈਣ ਵਾਲਾ ਉਹ ਲੈ ਲਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਅੱਲਾ ਖੈਰ ਕਰੇਗਾ ਤਜਰਬਾਤ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਇਸ ਸਮਾਨ 'ਤੇ ਕੀਤੇ ਜਾਣਗੇ ਜਾ ਕੇ ਕਿਤੇ ਉਹ ਜੋਰ ਸਾਹਿਬ ਕਰਨਗੇ ਅਤੇ ਆਪੇ ਐਂਡ 'ਤੇ ਦੱਸਣਗੇ ਵੀ ਕੀ ਨਿਕਲਿਆ ਛੱਲੀਆਂ ਪਰਚੇਜ਼ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾਣਗੀਆਂ ਛੱਲੀਆਂ ਦਾ ਚਸਕਾ ਲਾਇਆ ਜਾਏਗਾ ਇੰਨੀ ਆਵਾਮ ਇੱਥੇ ਆ ਗਈ ਪਿੰਡੀ ਭੱਟੀਆਂ ਕੀ ਸੁਰਗੋਦੇ ਕੀ ਦੇਸੀ ਛੱਲੀ ਸਾਹਮਣੇ ਲਾਹੌਰ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਯਾਸਰ ਭਾਈ ਪਿੰਡੀ ਭੱਟੀਆਂ ਆ ਗਏ ਸੁਰਗੋਦਾ ਛੱਡਿਆ ਪਿੱਛੇ ਹਾਂਜੀ ਲਾਹੌਰ ਦਾ ਸੀਨ ਬਣ ਗਿਆ ਜੀ ਇੱਥੋਂ ਲਾਹੌਰ ਜਾਣ ਵਾਸਤੇ ਅਤੇ ਜਾਵਾਂਗੇ ਲਾਹੌਰ ਲਾਹੌਰ ਦੇ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਇੱਕ ਧੰਦਾ ਆ ਉਸ ਵਾਸਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਦਸਤੀ ਥੋੜ੍ਹੇ ਟਾਈਮ ਵਾਸਤੇ ਸੋ ਤਿੰਨ ਚਾਰ ਲੋਕ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਅਕਸਰ ਟਾਈਮ ਬਣਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਅਤੇ ਖਸੂਸਨ ਮਾਜਦ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਬੜੀ ਆਪਣਾ ਵੱਡੀ ਮਾਜ਼ਰਤ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਵੀ ਝੱਟ ਦੀ ਝੱਟ ਲਾਹੌਰ ਆਉਣਾ ਔਰ ਫੌਰਨ ਵਾਪਸ ਚਲੇ ਜਾਣਾ ਜੀ ਜੀ ਅਜ਼ੀਮ ਭਾਈ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਉਸਤਾਦ ਹੋਣੀ ਜੇ ਉੱਤੋਂ ਦੀ ਲਾਹ ਨਾ ਲੱਭੇ ਉਸਤਾਦ ਹੋਣੀ ਥੱਲਿਓਂ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਦੇਣਗੇ ਭਾਈ ਵਾਹਦ ਕੋ ਆ ਜੀ ਦੁਬਈ ਦਾ ਲਾਇਸੈਂਸ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਡਰਾਈਵਰ ਨੇ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਡਰਾਈਵਰ ਆ ਭਾਈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤਕਰੀਬਨ ਉੱਥੇ 5 ਸਾਲ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਆਪਣੀ ਆਪਣਾ ਰਹੀ ਹੈ ਰੇਂਜ ਰੋਵਰ ਭਾਰਪੁਰ ਹੋਵੇ ਪਿੱਛੇ ਪਿਆ ਤੇ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਟ੍ਰੈਵਲ ਡਰਾਈਵਰ ਹਾਂ ਭਾਰ ਅਲਬਤਾ ਇਹ ਹੈ ਵੀ ਗੱਡੀ 'ਚ ਵਜ਼ਨ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਜ਼ਰਾ ਇਤਿਆਦ ਕਰਨੀ ਪੈਂਦੀ ਜੀ ਹਾਂਜੀ ਸ਼ਾਮ ਹੁੰਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਜੀ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁਣ ਵੀਡੀਓ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਬਣਨੀ ਹੈ ਸੋਝਲੇ ਜਿਹਾ ਜੀ ਬਣਨੀ ਹੈ ਹਨੇਰੇ ਜਿਹਾ ਜੀ ਬਣਨੀ ਹੈ ਅਤੇ ਲਾਹੌਰ ਇੱਥੋਂ ਰਹਿ ਗਿਆ ਜੀ 50 ਤੋਂ 60 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਅਤੇ ਮਗਰਬ ਦਾ ਟਾਈਮ ਤਕਰੀਬਨ ਹੋਇਆ ਖੜਾ ਹੈ ਅੱਗੇ ਦਾ ਸ਼ਡਿਊਲ ਫਿਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤੀ ਜਾਵਾਂਗੇ ਲਓ ਜੀ ਅੰਦਰੂਨੇ ਸ਼ਹਿਰ ਇੰਟਰ ਹੋ ਗਏ ਹਾਂ ਬੜਾ ਰਸ਼ ਸ਼ਹਿਰ 'ਚ ਲਾਹੌਰ ਦਾ ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਲਾਹੌਰ ਮਸ਼ਹੂਰ ਆ ਰਸ਼ ਦੀ ਬਰਾਬਰ ਉਹ ਬਾਲ ਦੀਆਂ ਲੱਤਾਂ ਵਿੱਚ ਆ ਗਈਆਂ ਅਜ਼ੀਮ ਲਾਈ ਗੋਡੇ ਵਿੱਚ ਆ ਗਏ ਉਹਦੇ ਸੀਟ ਇੰਨੀ ਪਿੱਛੇ ਕਰ ਰਹੀ ਉਹ ਗਰੀਬ ਜਬਰਦਸਤ ਰੋਡ ਆ ਕਿਹੜਾ ਰੋਡ ਆ ਜੋ ਸਪਲਾ ਇਹ ਰਿੰਗ ਰੋਡ ਆ ਜਨਾਬ ਅਸੀਂ ਜਾਣਾ ਬਰਕੀ ਰੋਡ ਲਾਹੌਰ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਮੁਹੰਮਦ ਨਦੀਮ ਸਾਹਿਬ ਬਰਕੀ ਰੋਡ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਲਾਹੌਰ I'll come there in 2020 to meet Mr. Nadeem Iqbal. Wow. So, when I'll come there, he say me one thing. He's a born teacher. So, Nadeem say me, Mr. Nadeem say me, I'm a born teacher. I ask him, how is it possible? He say, every person having an ability from the stomach of his mother. I say, Mr. Wahad is a big ustad. One more thing I have to tell you. Mr. Tayyib, you know Mr. Tayyib? Yeah. I ask you, Mr. Sindhu. Yes, I am. I don't know the exact relation with Mr. Wahid. Because Mr. Wahid is a great ustad and he don't tell us. Yeah, Mr. And the thing is that Mr. Tayyib say me, Wahid is a big ustad. I am a small ustad and Wahid is a big ustad. Wahid, Wahid.
जी हुण आपां तकरीबन इशा दे टाइम इंजीनियर मुहम्मद नदीम साहब कोल पहुँच गए हैं। इत्थे टर्बो दे मुतलक कुछ गलबात करनी सी और टर्बो शायद खरीदी है भी तां कुछ इनफॉर्मेशन लवांगे इहनां कोलों। कोई एक घंटा डेढ़ घंटा इत्थे स्टे करांगे, इस तों बाद अगे जावांगे, जिथे अगे जावांगे उहदे बारे भी तुहानूं दस्सांगे कित्थे जा रहे हैं। एडी वड्डी क्रैंक चो सर? हाँ जी, हाँ जी, क्रैंक जनाब आ, क्रैंक पुरानी जिहड़ी है ना, पुरानी 40 लाख दी है। ਤੁਹਾਡਾ ਭਲਾ ਹੋ ਜੇ ਨਦੀਮ ਸਾਹਿਬ, ਹੈ ਕਿਹੜੀ ਬਲਾਂ ਦੀ ਏਡੀ ਵੱਡੀ, ਕਿਹਦਾ ਹੀ ਕੋਈ 12 14 ਫੁੱਟ ਦੀ ਕਰੈਂਕ ਹੈ ਵੀ? ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਬੋਲੇ ਬੋਲੇ ਵੇਖ ਕੋਈ ਕਰੈਂਕ, ਇਹਦਾ ਪਿਸਟਮ ਕਿੱਡਾ ਹੋਊਗਾ। ਇੱਧਰ ਵੇਖ ਨਦੀਮ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਕੰਮ ਨਰਾਲੇ ਨੇ जी। मुहम्मद नदीमी साहब की जी वर्कशॉप है वह तसलाना विजिट की गई थी, टर्बो के उत्ते कुछ गुफ्तगू हुई है, कोई दीगर उन्होंने इंजन जोड़े पे ने इतने काम हो रहा है, जो जो रात के टाइम खैर कोई काम नहीं हो रहे थे, लेकिन जो काम इतने हो रहे हैं वो मुतलक होने वाली गुफ्तगू जी है वो मैं अलग तो एक वीडियो बना देंगा, ताकि यह वीडियो जी लंबी ना हो, वीडियो मैं तुम्हें अलग तो शेयर कर देंगा ट्रैक्टर जोन के उपर। हाँ जी, टर्बो भी इतों खरीद ली गई है जी अपना नदीम साहब को, हम बस इतों निकलते हैं। रखाओ भाई डिगी खोलो, पिछे रखाओ वो समान। निकल रहे हैं मैं वैसे मिल्क दो कप चाय का पीना ये मैं अच्छा समझदा, ये अच्छी एथिक्स होंगे ने जेड़े, वो चीज है। इस वक्त आप मौजूद हाँ जी बाई निसार साहब को, बाई निसार साहब के नाल मेरा फोन तो अक्सर राबता रहा है। बाई निसार कोरिया तो ने, इतों लाहौर तो ने, इन्हों की बिजनेस लाइन जी यी कि उतों पहले ट्रैक्टर बहरों कंटेनर भेजते होंगे, उस तो बाद हूँ इन्होंने बिजली का समान इलैक्ट्रिक जीडिया चीज़ा आ वो उतों भेजते हैं। तो काफ़ी अरसे का इन्होंने रबता से, इन्हों को काफ़ी इंजन ट्रैक्टर और मशीनरी जी है वो इन्होंने को फार्म से भी मौजूद आ, इन्हों को घर भी मौजूद आ, एक्सीवेटर मशीन डंपर इस तरह दीज़ा बहरों इंपोर्ट करते हैं कोरिया तो। इन्हें काफ़ी दिनों का रबता से, इन्हों बहुत अच्छी सीटिंग हुई माशाला खाने के उत्ते, खाना से इन्होंने को जाके खाधा से रात का, तो बहुत अच्छा लगा भाई मिल के। भाई निसार ने बड़ा मुहब्बत ना शफकत ना पेश आए, अच्छी खिदमत की साड़ी, अच्छी सीटिंग हुई इन्हों के नाल। इस तो अगे जावे इंशाला, मैं कोशिश करा कि तुम्हें गोदाम भी दिखाव इन्हों का, लेकिन मुख्तसर वीडियो पावगा गोदाम की लंबी वीडियो जी है मैं अलग तो इस ही चैनल पर दोबारा शेयर कर देंगा, वीडियो लंबी ना हो इस गलों शॉर्ट जी वीडियो उत्थे दिखावगा। हाँ जी, खाने के साढ़े को बनिया सगा जी देसी मुरग तो बकरा बनया हुआ सगा, भाई निसार अक्सर उकार देखते रह जाते वीडियो शीडियो, तो उन्होंने फिर उस हिसाब न जरा देसी जहा माहौल रखिया। और इस मुलाकात के भाई निसार के बड़े भाई मौजूद सन, उन्होंने बड़ी अच्छी गुफ्तगू हुई, सिटिंग हुई उन्होंने नाल, तो चंगे बंदे सके, शरीफ आदमी सके, बहुत अच्छा लगा जी माशाला। इस तो अगे इंशाला जिमें निकलेंगे गोदाम वास्ते, वो भी शॉर्ट क्लिप तुहाडे नाल जरूर शेयर करा इंशाला। हाँ जी, इतों भाई निसार को खाना शाना आप खा के तो निकलते हैं, हम वापस की कोशिश करते हैं। भाई निसार जोर ला ही खड़े। अच्छा जी, इधरली साइड सेम है इस तरह की फैमिली। अच्छा जी, यकीन करो सानू भी हुण कोई नहीं आउंदा जी, एडा नवा नवा ही हुंदा होवे जस दे। भाई निसार ते आपां मौजूद हां इस टाइम शहर वाले डेरे ते, उन्हां दे बड़े भाई मौजूद ने, इत्थे चाय का शड्यूल इत्थे होएगा, उस तो बाद आपां डायरैक्ट निकलांगे इन्हां दे वेयर हाउस। भाई कहिंदे ने रात रहो बट असीं रहना नहीं, तो साडा इरादा आ जल्द तो जल्द निकलीए।
चाहे 1 बजे 2 बजे भी जिसले भी असं निकल जाइए वापस। चले गए ना थोड़े भाई, देखो सर केड़ी है, स्टील दी है, ये ब्रीक पैप है, बड़ी भी आंदी है, आईया हन अलकी भेज दी है ना सारी लाड एक बाद च निकली मैंने छोटी भाई। अभी पंप ही है, सारे पंप आ, छोटे पंप आ, ये नहीं देना, आ पंप आ, अभी पंप आ एक, ये देखो काम दिंदा था, ये देखो काम, ये देखो नहीं ना जी, ये सीधा अपना ठोक, नहीं तो थाने रिंग रोड से चाहना सीधा ठोकर दे करोगे तुम, अभी तेरी ठोकरी होगी। लो जी भाई निसार दे बड़े जिहड़ा आ इसरार दे बावजूद असीं जनाब नूं रिक्वेस्ट की कि सानूं वापस जाण दिओ, बहुत मेहरबानी, कहिंदे सी नहीं जाण नहीं देना, रात रुको इत्थे। तो इन्हां दी वीडियो है जी, फार्म दी गोदाम दी जिहड़ी मुकम्मल आ, मैं एक पा देंगा इत्थे होण वाली गुफ्तगू, इत्थे की चीज़ां मौजूद सन, एक अलग तो वीडियो संधु ब्लॉग ते पा देंगा। समझ लो जी उधर जी भाई, ठीक है बोर्ड आएगा आगे ठोकर का, एतू नहीं आएगा अगे जाके बोर्ड ठोकर का, ऊपर चढ़ जी, एतू नहीं जाके रिंग रोड2 बज गए जी, 2:30 बजे लाहौरों निकलते पे आ, ठोकर तो जनाब तेल पवा लिया। हाँ जी भाई जी, पत्तों की पहुँच गए हैं इतने कर कर सफ़र, थके टुटे पे आसे, तो कुछ चाह का कप कप सिटते हैं, मंजे पे आ इतने लेटते हैं, रेस्ट करते हैं, तो फिर अगे निकलते हैं। सुबह की रोशनी निकलती पई है, वेख लो समान ते, 5:20 होए आ, मैनू आंदे आ गड्डी चला, मैनू नींद आउंदी आ, नींद इन्हां भी आउंदी आ, पर इन्हां ने हुण सौ जाना जां गल्लां करनियां, तो मैनू आंदे चला, बाबा मेरे को नहीं चलती, मैं की करां, सूई बसा के बैठे आ दोनों जने, हुण मैनू चलाउणी पैणी औखी सौखी, उदां मेरी सेहत नहीं सही हैगी, पर मैं हुण कोशिश करता पूरा माड़ी जी। लगातार तकरीबन हो गया मैनू 100 किलोमीटर चलाउंदिया, रात का शुरू होया चलाउण, कबीना सुती पई है नाल दी, मेरे ना भाई अजीम गल्लां करदे सी, मैं कहा चुर साहब तुसीं खपो ना, चुप करके सौ जाओ, अल्लाह दे हवाले करो तुसीं, मैं कल्ला ही चलाउणा, तुसीं सौवो, अल्लाह खैर करे, तो कबीना वेख लो सुती पई है, मैं डरदा ब्रेक भी नहीं मारदा भी अगां शीशियां च ना वज्जण आ गए। हाय लो जी, खिच धू के अलहमदुलिल्लाह अलहमदुलिल्लाह इन्हों पहुँचा दिता है, 1 मिनट नहीं मैं सुता, बल्कि 1 सेकेंड भी नहीं सुता, जे मैं सौंदा तो ये भी सौ जाने से नाल ही। सो हूँ इस तो अगे 70, 75, 80 किलोमीटर के लागे दागे फिर मैं ड्राइव हूँ फिर इस तो अगे करनी पैनी है, तकरीबन टाइम हो गया है 6:30 का, सूरज वाहवा सारा निकल आया बाहर, आपकी मोटर असी लेने इतों से पजा रखते हैं आपके घरों, रेस्ट रूस्ट वाला कोई सीन नहीं, रेस्ट करा तो फिर मजीद लेट हो जाएंगे। मगर ट्रैक्टर खड़े थे, ट्रैक्टर बाहर अंदर करके तो भाई वाहद मेरे ख्याल गड्डी मड्डी क्ढन की कोशिश कर रहे हैं, तो बहर कट के लिया तो मैं मूँह छिटे मार लवा पानी दे, तो फिर टापो टाप अपने वतना
रस्ते दे विच अल मदीना बैकरी दे ते मैं थोड़ी देर रुकिया, इत्थों कुछ खिलौने वगैरह बच्चों के लै रहे हैं, कुछ उन्होंने खाने वास्ते कुछ लंटियां मलंटियां तो कोकोमो तो जूस तो इस तरह दीज़ा पकड़ रहा है। तो इतों इस बैकरी तो चीज़ा शॉपिंग फिलहाल कर रहे हैं करके भाई नाल सुते पे मोटर च, तो ये जनाब लेके तो फिर निकलना घर सीधे टापो टाप। जी तो सुबह हो गई है, इतों ले अपने वास्ते जूस बच्चों वास्ते खिलौने, कुछ जूस कुछ सलंटियाँ कुछ बिस्किट कुछ कोकोमो बंटियाँ इस तरह दी चीज़ा। जी घर पहुँच गए हैं, इतों मियाँ साहब निकल आएंगे। चंगा जी, मैं मोटरसाइकिल से निकलांगा आपके घर। थैंक्स फॉर वाचिंग जीने दे मेले।